आज हम लोग सीखेंगे फार्म एनिमल नेम्स और आलियन हमें बताएगा हमारा फर्स्ट फार्म एनिमल कौन सा है। बताओ आलियन। गोट। और गोट को उर्दू में कहते हैं बकरी। वो देखो बकरी। हाँ। कितनी प्यारी है। बाय बाय। बाय बाय। अच्छा अब आलियन मुझे ये भी बताओ कि हमारा सेकंड फार्म एनिमल कौन सा है। और हॉर्स को उर्दू में कहते हैं घोड़ा। वो देखो। अब आलियन मुझे ये बताओ कि हमारा थर्ड फार्म एनिमल कौन सा है। और शीप को उर्दू में कहते हैं भेड़। वो देखो। अरे हाँ। कितनी ज्यादा बाय बाय। बाय बाय। अच्छा आया अब बताओ हमारा फोर्थ फार्म एनिमल कौन सा है। काऊ। और काऊ को उर्दू में कहते हैं गाय। वो देखो। ओके बाय बाय। बाय बाय। ओके आलियन अब हमें बताओ हमारा फिफ्थ फार्म एनिमल कौन सा है। बुफालो। और बुफालो को उर्दू में कहते हैं भैंस। और वो देखो आगे आगे। बाय बाय। बाय बाय। अब आलियन हमें बताएगा हमारा सिक्स्थ फार्म एनिमल कौन सा है। हैन। और हैन को उर्दू में कहते हैं मुर्गी। ओह देखो प्यारी है। बाय बाय। बाय। आलियन अब हमें बताओ हमारा सेवंथ फार्म एनिमल कौन सा है। और डक को उर्दू में कहते हैं बत्तख। अरे देखो। बाय बाय। Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there, a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there, a everywhere. Old Mac- If you like our channel and our videos, so please subscribe our channel, like, comment and share the video. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.